कंटिन्यूस स्नीजिंग या लगातार छींकों का आना ये एक ऐसा सिम्टम है जो ब्रोंकियल अस्थमा, एलर्जिक राइनाइटिस या एलर्जिक साइनसाइटिस तीनों में ही पाया जाता है। सुबह उठते से ही अगर आपको हवा के एक्सपोजर में या कोई स्ट्रॉन्ग स्मेल के कारण या किचन में छौंक लग रहा है उसके कारण अगर आपको नॉन स्टॉप छींकें आती हैं तो होम्योपैथी की एक बहुत वंडरफुल रेमेडी है, दैट इज़ हाइड्रा हेलिक्स 3x। इसके रेगुलर यूज़ से आप स्नीजिंग को भी ठीक कर सकते हैं और साथ ही साथ स्नीजिंग क्यों हो रही है उस कॉज को भी रूट आउट कर सकते हैं। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव टिप्स के लिए डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।